आकाशवाणी जलंधर ही खबरां दी इस बुलेटिन दे नाल मैं अवतार सिंह ढिल्लों सब तो पहला खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की है। राष्ट्रीय राजधानी विच इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर यशोभूमि का भी उद्घाटन किया। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह सिकंदराबाद विच हैदराबाद लिबरेशन डे समारोह में शामिल हुए ने। भारतीय मौसम विभाग ने अज अते कल दक्षण पछमी मध्य प्रदेश के दक्षण पूर्वी राजस्थान विच भारी मीह की पेशीनगोई की है। बरतानवी सरकार ने 4 अक्तूबर तो वीजा फीस बढ़ा दी है। क्रिकेट विच भारत अज दोपहर बाद कोलंबो विच एशिया कप के फाइनल विच श्रीलंका नाल मुकाबला करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अज विश्वकर्मा जयंती के मौके पर नवी दिल्ली विच अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन से एक्सपो सेंटर यशोभूमि विखे प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की। रवायती शिल्पकारी विच लगे लोगों नूं समर्थन देना प्रधानमंत्री दे हमेशा ध्यान विच रहा। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा के अधीन 18 परंपरागत शिल्पां नूं कवर किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने द्वारका आईआईसीसी पहुंचने लई तौलाकुआ तो मैट्रो फड़ी ते द्वारका सैक्टर 21 तो द्वारका सैक्टर 25 विखे एक नवे बने मैट्रो स्टेशन तक दिल्ली एयरपोर्ट मैट्रो एक्सप्रैस लाइन दे पसार का उद्घाटन किया। श्री मोदी ने अज राष्ट्रीय राजधानी विच द्वारका विखे यशोभूमि वी राष्ट्र नूं समर्पित की। मीटिंगां कांफ्रेंसां ते प्रदर्शनियां की मेजबानी लई एक विश्व पदरी बुनियादी ढांचा रखने दे श्री मोदी के दृष्टिकोण नूं यशोभूमि नामक इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन ते एक्सपो सेंटर दे पड़ा एक दे संचालन नाल मजबूती मिलेगी। एमआईसीई दा अर्थ है मीटिंगां प्रोत्साहन कांफ्रेंसां ते प्रदर्शनियां। कन्वेंशन सेंटर 73,000 वर्ग मीटर तो वध खेत्र विच बनाया गया जिस विच 15 सम्मेलन कमरे ने। मुख आडिटोरियम कन्वेंशन सेंटर लई ਵਲੈਨਰਲੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਲਗਭਗ 6,000 ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠਣ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਨਾਲ ਲੈਸ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਅੱਜ ਵਿਸ਼ਵਕਰਮਾ ਜਯੰਤੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪੋਸਟ ਵਿਚ ਸ੍ਰੀ ਮੋਦੀ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਕਾਰੀਗਰਾਂ ਅਤੇ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕੀਤੈ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਮਰਪਣ ਪ੍ਰਤਿਭਾ ਤੇ ਸਖ਼ਤ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਸਮਾਜ ਵਿਚ ਨਵੀਨਤਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਵਿਸ਼ਵਕਰਮਾ ਦਿਵਸ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਚ ਸਮਾਗਮ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਆਡੀਟੋਰੀਅਮ ਵਿਚ ਹੋਏ ਇਕ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਕੇਂਦਰੀ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਗੈਸ ਤੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਮਾਮਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੁਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਆਰਥਿਕ ਪੱਖੋਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਤਾਂ ਜੋ ਅਰਥਚਾਰੇ ਵਿਚ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਯਕੀਨੀ ਬਣ ਸਕੇ। ਉਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਵਿਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਣ ਮਗਰੋਂ ਭਾਰਤ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਪੰਜਵਾਂ ਅਰਥਚਾਰਾ ਬਣ ਗਿਐ ਅਤੇ ਜਿਸ ਰਫ਼ਤਾਰ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਰਿਹੈ ਭਾਰਤ ਛੇਤੀ ਹੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ 3 ਵੱਡੇ ਅਰਥਚਾਰਿਆਂ ਵਿਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਿਸ਼ਵਕਰਮਾ ਯੋਜਨਾ ਰਾਹੀਂ ਸਰਕਾਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿੱਤਿਆਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪੱਧਰ ਉੱਚਾ ਚੁੱਕਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਏ ਅਤੇ ਸਬੰਧਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਯੋਜਨਾ ਤੋਂ ਭਰਪੂਰ ਲਾਭ ਲੈਣ ਲਈ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਏ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦ੍ਰੌਪਦੀ ਮੁਰਮੂ ਨੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਤੇ ਸ਼ੁਭਕਾਮਨਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਵਿਚ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਆਸ ਪ੍ਰਗਟਾਈ ਏ ਕਿ ਆਪਣੀ ਦੂਰ ਅੰਦੇਸ਼ੀ ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਅਗਵਾਈ ਨਾਲ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕਾਲ ਵਿਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਰਵ ਪੱਖੀ ਵਿਕਾਸ ਲਈ ਰਾਹ ਪੱਧਰਾ ਕਰਨਗੇ। ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜਗਦੀਪ ਧਨਖੜ ਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਤੇ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਏ। ਇਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪੋਸਟ ਵਿਚ ਸ੍ਰੀ ਧਨਖੜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਮੋਦੀ ਦੀ ਦੂਰ ਅੰਦੇਸ਼ੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਮਿਸ਼ਨਰੀ ਭਾਵਨਾ ਤੇ ਮਿਸਾਲੀ ਅਮਲ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਅਸਾਧਾਰਨ ਤਰੱਕੀ ਤੇ ਯੁਗ ਤਬਦੀਲੀ ਵੱਲ ਲਿਜਾਇਐ। ਉਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿਚ ਦਰਜ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਤੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾਦਾਇਕ ਜੀਵਨ ਯਾਤਰਾ ਉੱਤਰੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਮਹਿਸਾਨਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਇਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਕਸਬੇ ਵਡਨਗਰ ਦੇ ਉਪ ਮਾਰਗ ਵਿਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲਣ ਤੋਂ 3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 17 ਸਤੰਬਰ 1950 ਨੂੰ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਨਾਲ ਉਹ ਆਜ਼ਾਦ ਭਾਰਤ ਵਿਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਕੇਂਦਰੀ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਅੱਜ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਲਿਬਰੇਸ਼ਨ ਡੇ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਿਕੰਦਰਾਬਾਦ ਦੇ ਪਰੇਡ ਗਰਾਊਂਡ ਤੇ ਇਕ ਰਸਮੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੌਰਾਨ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਝੰਡਾ ਲਹਿਰਾਇਆ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਥਿਆਰਬੰਦ ਬਲਾਂ ਦੀ ਪਰੇਡ ਦਾ ਨਿਰੀਖਣ ਕੀਤਾ ਤੇ ਗਾਰਡ ਆਫ ਆਨਰ ਲਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇ ਦਮਨਕਾਰੀ ਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਟਾਕਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਦਿਖਾਈ ਏ ਤੇ ਸਰਵਉੱਚ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਸਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਖੇ ਕਰਕੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਹਨੇਰੇ ਹੇਠ ਰਖਿਆ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੀੜੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤੈ ਤੇ ਹਰ ਸਾਲ ਅਧਿਕਾਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਰਥਿਕ ਤੇ ਜਲਵਾਯੂ ਪਰਿਵਰਤਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਬਾਕੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਵਿਖਾ ਰਿਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿਕੰਦਰਾਬਾਦ ਵਿਚ ਵਿਰੂਲਾ ਸਮਾਰਕ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਂਟ ਕੀਤੀ।
सरकार ने पार्लियामेंट के विशेष समागम तो पहली शाम अज सर्व पार्टी मीटिंग बुलाई है। कल तो पार्लियामेंट का 5 दिन विशेष समागम शुरू होगा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने अज नवी संसद भवन विखे राष्ट्रीय झंडा लहराया। नवी संसद भवन के गजा द्वार से शिखर से झंडा लहराया गया। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला, संसदीय मामलों बारे मंत्री प्रहलाद जोशी, राज्यसभा से लोकसभा में सियासी पार्टियों के नेतावान समेत होर पतवंतियों ने इस मौके शिरकत की। विशेष समागम के पहले दिन लोकसभा संविधान सभा तो शुरू हुए 75 साल के संसदीय सफर दी प्राप्तियां नवां यादां ते सिखण बारे गलबात हुई कि सरकार ने मुख चोण कमिश्नर ते होर चोण कमिश्नरां दी नियुक्ति बारे बिल नूं संसद दे आगामी समागम विच सूचीबद्ध किया। इस तों अलावा एडवोकेट सोध बिल, द प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन आफ पीरियोडिकल बिल ते पोस्ट आफिस बिल नूं समागम दौरान चर्चा लई लिया जाणा है। मौसम विभाग ने अज ते कल दक्षण पछमी मध्य प्रदेश ते दक्षण पूर्वी राजस्थान विच वख-वख थाई बहुत भारी बारिश की पेशीनगुई की है। इस विच कहा गया कि गुजरात खेत्र विच अज असाधारण तौर ते भारी बारिश होगी। मौसम विभाग ने दिल्ली विच दिन भर तेज हवावां दे नाल नाल बदल छाए रहने की भविष्यवाणी की है। पंजाब विच श्री मुक्तसर साहब जिले के लंबी इलाके विच कौमी शाहराह ते बीती अद्धी रात हुए एक सड़क हादसे विच एक बच्चे समेत 4 व्यक्तियों की मौत हो गई ते एक होर जख्मी हो गया। दसिया जाता है कि दिल्ली तो मलोट जा रही कार सवार की कार सड़क से लकड़ा नाल भरी एक ट्राली नाल टकरा गई। हादसे विच चारे जणिआं की मौके ते ही मौत हो गई ते कार भी बुरी तरह नाल नुकसानी गई। हादसे विच जख्मी बच्चे नूं हस्पताल विच दाखिल कराया गया है। बरतानवी सरकार ने शनिचरवार नूं वीजा फीस विच वाधे दा ऐलान किया जो 4 अक्तूबर तो लागू होगी। 6 महीने तो घट दे विजिटर वीजे की फीस GBP 15 वध जाएगी ते विद्यार्थी वीजा भारत समेत दुनिया भर के यात्रियों लई GBP 127 होर महंगा होगा। तब्दीलियां दा उद्देश देश के जनतक खेत्र के उजरत वादे नूं पूरा करना है ते GBP 1 अरब तो वधन की उम्मीद है। फीस वाधा वख-वख वीजा श्रेणियों से लागू हुंदा है ते संस्थी प्रवानगी दे अधीन है। बरतानिया के गृह दफ्तर ने पुष्टि की है कि शुक्रवार को संसद में कानून द्वारा पेश किए गए इन्होंने बदलाव के नतीजे वजों 6 महीने तो घट समय लिए विजिटर वीजा की कीमत 115 GBP तक बढ़ जाएगी। इस तो अलावा बरतानिया तो बाहर विद्यार्थी वीजा लिए अर्जी देने की फीस देश में अर्जियों की चार्ज की जाती रकम न बेलखां GBP 490 तक बढ़ जाएगी। क्रिकेट विच अज कोलंबो दे आर प्रेमादासा स्टेडियम विच एशिया कप दे फाइनल विच श्रीलंका नाल भारत दा मुकाबला होगा। मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर बाद 3 बजे शुरू होगा। भारतीय टीम की अगवाई रोहित शर्मा करेंगे। जेकर भारत एशिया कप का खिताब जीतता है तो वह न सिर्फ एक रोजा क्रिकेट विच विश्व नंबर 1 बन जाएगा सगों सारे फार्मेट्स विच भी नंबर 1 हो जाएगा। भारतीय जित अगले महीने 5 तरीक तो घरेलू मैदान से होने वाले ICC 1 दिन विश्व कप ले भी रैंकिंग तय करेगी। दूजे पास 10 रन शनाका की अगवाई वाली श्रीलंका पिछली चैंपियन है और उस भारत खिलाफ घरेलू भेड़ का भी समर्थन मिलेगा। भारतीय जैवलिन थ्रोरर नीरज चोपड़ा बीती रात यूजीन ओरेगन अमरीका विच डायमंड लीग फाइनल विच मर्दां दे मुकाबले विच दूजे स्थान ते रहा। भारत का सर्वोत्तम 83.80 मीटर थ्रो उसकी दूजी कोशिश विच आया। हालांकि चेक गणराज के जैकब वडलेजर ने 83.24 मीटर की सर्वोत्तम थ्रो नाल अपना तीजा खिताब जितया। टेनिस विच रोहन बोपन्ना ते यूकी भामरी की भारतीय जोड़ी अज दोपहर नूं लखनऊ के गोमती नगर के बेजंत खंड मिनी स्टेडियम विच डेविस कप विश्व ग्रुप 2 विच इलियट ब्रेंच ट्रिट और यूनिस लालमी लोरोसी की मरक्को की डबल्स जोड़ी नाल मुकाबला करेगी। रिवर्स सिंगल्स विच स्मिथ नागल का यासीन लेमी नाल मुकाबला होगा। आखिर विच खास खबरां एक बार फिर सुन लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की है। राष्ट्रीय राजधानी विच इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर यशो भूमि का भी उन्होंने उद्घाटन किया है। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह सिकंदराबाद विच हैदराबाद लिबरेशन डे समारोह में शामिल हुए। भारतीय मौसम विभाग ने अज ते कल दक्षण पछमी मध्य प्रदेश ते दक्षण पूर्वी राजस्थान विच भारी मींह की पेशीनगुई की है। बरतानवी सरकार 4 अक्तूबर तो वीजा फीस वधाएगी। क्रिकेट विच भारत अज दोपहर बाद कोलंबो विच एशिया कप के फाइनल विच श्रीलंका नाल मुकाबला करेगा। इस दे नाल ही आकाशवाणी जलंधर तो खबरां दा ए बुलेटिन खत्म हुंदा है।